तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ अपने नई यूनिरॉक साइकिल के बारे में। चलिए दोस्तों, मैं साइकिल के फीचर्स दिखाता हूँ। तो ये है मेरी यूनिरॉक्स की साइकिल। अब जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ लिखा है डेवलप्ड इन जर्मनी और यूनिरॉक्स का एक साइन लिखा हुआ है। इस साइकिल में फीचर्स ये हैं कि इसका जो ये सीट है ये अपने आप ऊपर नीचे हो सकता है। फिर आपको यहाँ ई ब्रेक्स मिल जाएंगे जो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, और आपको यहाँ एक और ब्रेक मिल जाएगा, वो भी बहुत अच्छा है, और आपको यहाँ एक बेल मिलेगी। और दोस्तों, ये श्योर रखिए कि आपके साइकिल में बॉटल होल्डर ज़रूर हो। मैंने अभी इस बॉटल होल्डर में एक बेकार बॉटल लगाया, पर आपको सिपर लगाना चाहिए। थैंक यू दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल पे।